सो हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल अगेन। भाइयों, क्या चल रहा है? तो ये देखो भाई, अपने रोड पे कब्जा हो गया है। तो भाई निकल चुका हूँ राइड करने के लिए सुबह सुबह। मौसम देख सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा है, कितना ज़्यादा। और फॉग हो चुका है इधर, धीरे धीरे जो है सनराइज होना स्टार्ट हो गया है। और तो भाई मैं बात कम करूँगा, ठीक है? आप लोग राइड ज़्यादा एंजॉय करो। और आज का टाइटल भाई मैं क्या रखूँ? डेली डेली भाई टाइटल सोचने में ना यार बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो आज का टाइटल हमारा रहेगा कॉन्टिनेंटल GT 650 मोटो ब्लॉग। मेरा जो बंदाना है ना भाई, वो नीचे आ चुका है आँख के पास। अभी से रुक कर जो है सही करना पड़ेगा। चलो आगे कहीं पे रुकेंगे। इधर का रोड भाई क्या बढ़िया बना दिया गया है। तो भाइयों, आज हम सीधा उधर नहीं जाएंगे क्योंकि भाई रोड जो है नीचे चला गया है। अब आप सोचोगे नीचे कहाँ चला गया है। तो भाई रोड पे जो है खड्डे हो गए बहुत बड़ा, जिसमें एक कार घुस जाएगा, ठीक है? तो पता नहीं भाई रोड बनाने वाले कैसे बना रहे हैं। मतलब ऐसे हो जाएगा यार तो बहुत दिक्कत होगा। अगर कोई बाइक या कार स्पीड में आ रहा है तो भाई वो तो अंदर ही घुस जाएगा। तो इस पर ध्यान देना चाहिए भाई गवर्नमेंट को कि ये क्या हो रहा है। मैंने न्यूज़ में देखा था, ठीक है? मैंने जो है खुद से नहीं देखा है, न्यूज़ में देखा था। तो न्यूज़ में बहुत ज़्यादा दिखा रहा था कि यार यहाँ पे इस रोड पे जो है खड्डे हो गए बहुत बड़े। तो इसीलिए मैं उधर से नहीं जाऊँगा भाई। पता नहीं कहाँ पे खड्डे हैं, कहाँ पे नहीं है।
इसका क्लच बहुत ज़्यादा हार्ड है भाई, ये लगता है क्लच इसका ज़्यादा यूज करने पर भी 3-4 हज़ार किलोमीटर एक सर्विस और होगा ना, उसके बाद लग रहा है इसका क्लच ढीला हो जाएगी, बहुत ज़्यादा हार्ड है। और भाई मेरा बाइक चल चुका है अभी देख सकते हो 845 किलोमीटर्स। इसका भाई 1000 किलोमीटर हो जाएगा तब मैं एग्जॉस्ट लगवाऊंगा इसमें। और भाई मैंने सोच लिया कौन सा एग्जॉस्ट लगवाऊंगा, जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, रेड रूस्टर परफॉर्मेंस का। तो वही अपने को जो है सूट करेगा अपने जीटी में, और उसका भाई आवाज़ भी सही है, बेस भी सही है, तो मैं वही लूँगा। ठीक है, यहाँ तो पानी गिरा है भाई। भैया आराम से, ऐसे दौड़ के रोड क्रॉस करोगे? रिएक्शन तगड़े मिलते हैं भाई। अगर मैं Z900 ले लूँगा ना तो भाई इधर का रिएक्शन ही अलग मिलेगा। तो भाई ये है गोल्फ ग्राउंड। यहाँ पे भाई क्रिकेट का प्रैक्टिस होता है, फुटबॉल खेलते हैं लोग, और इधर रनिंग करते हैं, जैसा कि देख सकते हो। बहुत ज़्यादा बड़ा ग्राउंड है भाई ये। अरे भैया आप रोड पे ऐसे खड़े रहेंगे? देखो अभी इधर से तो बंद है, वहाँ से मैं दिखा देता हूँ आपको। देखो यहाँ से एंट्री है, और काफ़ी बड़ा ग्राउंड है भाई, काफ़ी बड़ा। तो भाइयों आज का ब्लॉग कैसा लगा? उम्मीद है कि आपको ब्लॉग पसंद आया होगा। तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, और भाई चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो भाई लोग, जितने भी देख रहे हो। आपको भाई को सपोर्ट को बहुत ज़रूरत है। तो मैं मिलता हूँ किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।